मित्रों, एक बार पुनः आप सभी का हमारे इंडियन योगा एंड प्राणायाम चैनल पर स्वागत है। मित्रों, आप सभी को प्रणाम। मित्रों, मैं खांसी से रिलेटेड पॉइंट्स के बारे में आजकल आपको बता रहा हूँ। दूसरा होता है, आप खांसी जो है जिसको हो जाती है, वो बहुत पुरानी खांसी जिसको हो ही रहती है, हमेशा कफ बना रहता है। दिन भर आदमी खांसते रहेगा, रात भर खांसते रहेगा, सो नहीं पाता है, उसको बहुत परेशानी होती है। और कफ ऐसी चीज़ है कि शरीर को कमज़ोर कर देती है, उखाड़ देती है। इसके लिए आपको पॉइंट्स एक ही पॉइंट बताने जा रहा हूँ, जिससे ये आपके दाहिने और बाएं हाथ के अंगूठों में और पैरों के अंगूठों में भी पॉइंट होता है। ये पॉइंट मित्रों यहाँ पर है। ये अंगूठे की जो बाहरी लाइन है, ये जहाँ नाखून आपका ख़त्म होता है, ठीक वहीं पर ये पॉइंट है। इसको आप ऐसे दबाइए या ऐसे करके दबाइए। इधर भी दबा सकते हैं, यहाँ पर भी ये है। ये आपके पैरों में भी यहाँ पर है, ये पॉइंट होता है पैरों में। दूसरे पैर में, दोनों पैरों में है ये 4 जगह आपके पॉइंट हैं। और इस पॉइंट को दबाने से आपको पुरानी खांसी से हमेशा के लिए आराम मिल जाएगा। यहाँ पर दबाते ही आपको हल्का या तेज़ दर्द महसूस हो सकता है। अगर तेज़ दर्द महसूस है, आपको पुरानी बीमारी है, बहुत तेज़ दर्द महसूस होगा, वो दर्द ही आपको बर्दाश्त करना है और उस पॉइंट को दबाना है। 18 से 20 बार स्टार्ट करिए और धीरे धीरे इसको जो है 2 मिनट तक दबाने का प्रयास करिए। मित्रों, इस पॉइंट को दबाने से आपको पुरानी से पुरानी खांसी में आराम मिल जाएगा और पुनः ये खांसी आपको कभी ना हो, इसलिए हमेशा इसको दबाते रहिए। सुबह खाली पेट, दोपहर में खाने से पहले और रात में खाने से पहले आप इसको दबा सकते हैं। मित्रों, हमारा यूट्यूब चैनल में आपको ये मैं वीडियो जो डाल रहा हूँ, जो आपको अच्छे लगते हैं उस पर हमारे अच्छे कमेंट्स बताएं और अपने मित्रों को शेयर करें। अगर कोई परेशानी है तो आप मुझे ज़रूर बताएं कमेंट में कि हमको ये करने से कोई चीज़ एलर्जी बढ़ती है, कुछ बढ़ता है तो बताएं, तो मैं उसके लिए भी पॉइंट बता दूँगा। मित्रों, आप सभी को धन्यवाद कि आपने हमारा वीडियो पूरा देखा। आप सभी को पुनः सादर प्रणाम।